ये JR टाइपिंग ट्यूटर है। अब इस पे यूपीपीसीएल एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए हम लोग देखेंगे हमारी स्पीड कितनी आ रही है। लेट्स स्टार्ट एंड हिंदी में हम चेक करेंगे हमारी स्पीड। कोई भी पैराग्राफ रैंडम लगा लेते हैं और चेक करते हैं। ये मैंने लगा दिया है यहाँ पैराग्राफ। अब चेक करते हैं स्पीड। अभी मुझे सीखे हुए 12 दिन हुए हैं, तो उस हिसाब से अभी यही स्पीड है। देखते हैं 5 मिनट बाद क्या रहता है, ओवरऑल स्पीड क्या रहती है। सेम ऐसा ही इंटरफेस आपको एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट एग्ज़ाम में मिलेगा, इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि आप JR पे ही प्रैक्टिस करें। स्पेशल कैरेक्टर आने पे कीबोर्ड रुक जाता है। जैसे ये चंद्र बिंदु बनाने के लिए मुझे एल्ट कोड का यूज़ करना पड़ा 161। बहुत बड़ी स्पेलिंग आप छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि ओवरऑल आपको 150 वर्ड्स सही लिखने होंगे 5 मिनट्स में, तो आपकी करेक्ट वर्ड्स की स्पीड बन जाएगी 30। आपको ऊपर स्क्रीन पे लेफ्ट कॉर्नर पे दिख भी रहा होगा मेरे राइट वर्ड कितने हैं और रॉन्ग वर्ड्स कितने हैं। सेम इंटरफेस वहाँ मिलेगा। बैकग्राउंड में आप टाइपिंग की वॉइस लगा के भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो आपको एग्ज़ाम वाला ही माहौल मिल जाएगा। बट अभी मुझे ये वीडियो अपलोड करना था, तो वो शोर की वजह से मैंने सॉन्ग्स लगा रखे हैं। और मैं झूठ नहीं बोला, आप typingBaba.com से अगर प्रैक्टिस करते हैं, उसमें कुछ लेसन्स हैं 80 के अराउंड। हर दिन 10 लेसन्स की प्रैक्टिस करिए, 10 मिनट के लेसन्स हैं, फिर उनकी प्रैक्टिस करिए कई बार, आधे घंटे 1 घंटे। 12 से 15 दिन में आपकी ये स्पीड हो जाएगी। मेरे को भी अभी मैक्सिमम 18 दिन हुए और सारा कुछ आपके सामने ही है। और मेरा जो लास्ट उसका लेसन था जो नंबर 80, वो तो अभी कुछ 4-5 दिन पहले मैंने किया था। अब देखिए, जैसे खा बनाने में मुझे दिक्कत आती है, तो अभी उतना प्रो नहीं है। डिफ़िकल्टी भी वहाँ पे इसी के आसपास रहेगी। बहुत इजी भी नहीं आएगा, बहुत टफ भी नहीं होंगे। मुझे बीच बीच में कीबोर्ड देखना पड़ रहा है, जब कोई बड़ी मात्रा आ जाती है या फिर स्पेशल कैरेक्टर आ जाता है,
बाकी ये नॉर्मल वर्ड जो हैं 2 लेटर्स के बिना मात्रा वाले, ये बिना देखे मैं करने लगा हूँ। सो फाइनल रिजल्ट ये आपके सामने। मैंने 173 वर्ड्स टाइप किए हैं, जिसमें से 6 मिस्टेक्स हैं और 167 सही हैं। तो मेरी ओवरऑल 33.2 के अराउंड बन रही है सही वर्ड की स्पीड। सो आई होप आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही आपका इंटरफेस रहेगा वहाँ पे।